Hello everyone, how are you? I hope you all are fine. आज हम लोग National Institute of Open Schooling का secondary course Psychology का module 2 Basic Psychological Processes Lesson 6 Memory का बचा हुआ part आज हम लोग cover up करने का कोशिश करते हैं. तो चलिए शुरू करते हैं. Hello dear students, hope you all will be fine. Today we are going to cover 6.3 types of memory. In recent years, psychologists have conceptualized memory into 4 types as given below. Recent years mein psychologists ne memory ko conceptualize kiya hai 4 types mein. Semantic, this deals with knowledge, meaning and generalized experiences. Whatever we remember from books and information about world events and meanings of words are included in it. Semantic में क्या होता है कि जो भी हम लोगों का generalized experiences होता है, knowledge होता है या उसका meaning होता है, वो इसमें included होता है. और जो भी हम लोग कभी book से याद करते information को world events के बारे में या फिर किसी words के meanings को, तो semantic memory में वो store होता है. Episodic, it refers to the experiences which are personal to an individual. You do so many things in a day. They are your unique experiences. Memory of such experiences is accessible by you only. They are a part of your episodic memory. Episodic memory में क्या होता है कि आपका इसमें एक personal information होता है, आपका एक personal experiences होता है. आप एक दिन में बहुत कुछ करते हैं और वो आपका एक अलग एक unique experience होता है. और ऐसे जो experiences होते हैं बस आप ही उस चीज़ को accessible कर सकते हैं. और ये जितने भी memory है वो episodic memory के part है. Procedural, this deals with memory for actions or ways of doing certain things or performing certain activities. तो एक ऐसा memory है जिसमें आप actions को perform करते हो किसी चीज़ को करने के लिए, किसी activities को perform करने के लिए. Meta memory, it is memory for your memory. We not only remember things but also remember that we can remember. People may be good or poor in understanding their own memories. Meta memory कौन सा memory है? ये आपका खुद का मेमोरी है. और इसमें क्या है कि आप चीज़ों को याद रखते हो और उसको समझते हो. जो लोग होते हैं वो मेटा मेमोरी को में क्या होता है ना कि जो लोग होते हैं उनके खुद की अंडरस्टैंडिंग होती है कि वो अपने मेमोरीज को किस तरह से विजुअलाइज करें, वो उसमें गुड है या पुअर है. फॉरगेटिंग मीन्स भूल जाना, सेक्शन 6.4. इट इज़ अ कॉमन एक्सपीरियंस दैट समटाइम्स वी आर अनेबल टू रिमेंबर इन्फॉर्मेशन दैट वी नीड एट अ पार्टिकुलर टाइम. We find that on some occasions, this lets us down as we are unable to remember the information that we require separately. During examinations, we are unable to remember or retrieve what we had learned. This is what we call forgetting. Why does this occur? Many explanations have been offered to explain this kind of loss. Let us briefly consider some theories to explain the causes of forgetting. Forgetting a common experience है जिसमें हम लोग किसी information को याद करने के लिए उस time अक्षम हो जाते हैं किसी एक particular time के लिए, जब हम लोगों को उस information की आवश्यकता होती है एक particular time में, और हम लोग उसी information को उस time के लिए भूल जाते हैं. और हम लोग हमेशा बहुत सारे ऐसे अवसर भी आते हैं जिसपे हम लोगों के साथ ऐसी घटना घटती है जिसमें हम लोग को जब information की ज़रूरत पड़ती है तो हम लोग उस चीज़ को, जब हमारा requirement होता है तो उस time वो चीज़ याद नहीं आता है. जैसे कि examinations के दौरान, पहले तो exam के पहले बहुत सारी तैयारियाँ हो गई, बहुत सारे नोट्स पढ़ लिए, बहुत सारे बुक्स पढ़ लिए, उसके बाद जब एग्ज़ाम देने जाते हैं एंड वो हम लोगों को पता है कि वो क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़ रखा है, फिर भी क्या होता है कि उस टाइम हम लोग उस चीज़ को लिख नहीं पाते क्योंकि हम लोग उस चीज़ को भूल जाते हैं. इसी को भूलना कहते हैं, नहीं याद आ रहा है, हम लोगों ने पढ़ा है लेकिन उस वक्त याद नहीं आ रहा है, एंड इसी प्रोसेस को फॉरगेटिंग बोला जाता है. आखिर ऐसा क्यों होता है? इसके बहुत सारे एक्सप्लेनेशन है जो ऐसे काइंड ऑफ लॉस को एक्सप्लेन करता है. चलिए हम लोग कुछ थ्योरीज को पढ़ते जो फॉरगेटिंग के कॉजेस को एक्सप्लेन करता है. डीके, सम साइकोलॉजिस्ट थिंक दैट इट इज ड्यू टू ग्रेजुअल फेडिंग ऑफ मेमोरी ट्रेसेस और डीके दैट हैपेंस विद लैप्स ऑफ टाइम. दिस डज नॉट एक्सप्लेन व्हाई सर्टेन मेमोरीज फेड फॉर एवर व्हाइल अदर सीम टू बी वेल प्रिजर्व्ड. पासिंग ऑफ टाइम कैन नॉट देयरफॉर बी कंसीडर्ड एज द मेन कॉज ऑफ फॉरगेटिंग. यू कैन सी दैट इन टेबल 6.1.
कुछ जो साइकोलॉजिस्ट है वो सोचते क्या है कि जो मेमोरी है उसका ग्रेजुअल फेडिंग होता है, जो भी ट्रेसेस मेमोरी का रहता है वो डिके हो जाता है या फिर टाइम गुजरते टाइम के साथ, इसलिए शायद लोग भूल जाते हैं किसी इन्फॉर्मेशन को, तो ऐसा जो चीज़ है वो एक्सप्लेन नहीं कर पाते एक सर्टेन मेमोरीज के फेड कि हाँ जो कुछ मेमोरीज होते हैं वो हमेशा के लिए फेड अवे हो जाते हैं, मीन्स धुंधलापन हो जाता है या फिर वो इंसान के मेमोरीज से गायब ही हो जाता है कुछ इन्फॉर्मेशन, लेकिन कुछ जो मेमोरीज होते हैं वो आपके लिए बहुत अच्छे से आपके ब्रेन में प्रिजर्व रहता है। जैसे कि हम लोग देखते क्या है कि हम लोग अगर किसी चीज़ को पढ़ते हैं ठीक है, और एग्जामिनेशन के दौरान उस चीज़ को भूल जाते हैं, लेकिन कभी कोई बचपन की ऐसी घटना जो आपको अभी तक याद हो, तो इसमें क्या है कि आपने कुछ महीनों पहले पढ़ा या फिर एक साल से जिस कॉन्सेप्ट को पढ़ रहे हैं वो आप भूल चुके हो, लेकिन बचपन की बातें जो 10 साल 12 साल पहले हो चुकी है वो आपको अभी तक याद है। तो मतलब कि ये जो साइकोलॉजिस्ट का कहना है कि टाइम के अनुसार ये मेमोरी फेड अवे हो जाता है, तो ये एक मेन कारण तो हम इसको नहीं मानेंगे फॉरगेटिंग का। चलिए हम लोग टेबल 6.1 देखते हैं, इसके बाद हम लोग टेबल 6.1 देखेंगे। मेमोरी इंटरफेरेंस, अ मोर यूजफुल एक्सप्लेनेशन इज फाउंड इन द व्यू कॉल्ड इंटरफेरेंस थ्योरी। इट आर्ग्यूज दैट मेमोरीज आर लॉस्ट बिकॉज ऑफ व्हाट हैपेंस टू देम ड्यूरिंग द पीरियड व्हेन वी रिटेन देम, दस इनहिबिशन और इंटरफेरेंस बाय सब्सिक्वेंटली लर्न मटेरियल बिकम्स द मेजर कॉज ऑफ फॉरगेटिंग। देर आर टू टाइप्स ऑफ सच इंटरफेरेंस, रेट्रोएक्टिव इंटरफेरेंस एंड प्रोएक्टिव इंटरफेरेंस। रेट्रोएक्टिव इंटरफेरेंस एक्टिंग बैकवर्ड्स अकर्स व्हेन द करेंट इंफॉर्मेशन इंटरफेयर्स विद व्हाट हैज बीन रिटेन्ड अर्लियर। फॉर एग्जाम्पल, यू लर्न पंजाबी लैंग्वेज ऑन मंडे एंड बंगाली ऑन ट्यूजडे ड्यूरिंग अ पंजाबी टेस्ट टेकन ऑन वेडनेसडे, इंटरफेस फेरेंस इज एक्सपेक्टेड फ्रॉम द लर्निंग ऑफ बंगाली वर्ड्स। फॉरगेटिंग में ऑल्सो अकर ड्यू टू एक्टिंग फॉरवर्ड प्रोएक्टिव इंटरफेरेंस, दिस इज अ सिचुएशन इन विच अर्ली इन्फॉर्मेशन इन द मेमोरी इंटरफेयर्स विद द करेंट इन्फॉर्मेशन। सपोज यू हैव बीन ड्राइविंग अ स्कूटर विद गियर्स, नाउ यू हैव अ न्यू स्कूटर विच हैज नो गियर्स, ऑटोमेटिक ड्राइव, यू विल चेंज टू चेंज द गियर्स इन द न्यू स्कूटर एंड दिस हैबिट कैन परसिस्ट फॉर लॉन्ग। प्रोएक्टिव इंटरफेरेंस दस एक्सपेंस वंस इन एबिलिटी टू एक्वायर न्यू नॉलेज और हैबिट बिकॉज ऑफ द पावरफुल इंटरफेरेंस फ्रॉम ओल्ड हैबिट्स। तो एक मेमोरी में इंटरफेरेंस भी एक ऐसा चीज़ है और जिससे लोग फॉरगेटिंग का एक हम लोग उसको कारण मान सकते हैं कि हाँ जो इन्फॉर्मेशन हम लोगों ने रिमेम्बर कर रखा है वो हम लोगों को याद नहीं आ रहा है बिकॉज ऑफ इंटरफेरेंस। एक मोर यूजफुल एक्सप्लेनेशन फाउंड किया गया है जिसको हम लोग बोलेंगे इंटरफेरेंस थ्योरी। इसमें क्या आर्ग्यू किया गया कि जो मेमोरीज है वो लॉस्ट हो जाते हैं क्योंकि एक पीरियड के दौरान क्या क्या घटनाएँ होती है, बहुत सारी घटनाएँ होती है एक पीरियड के टाइम में, और ये जो इनहिबिशन है या फिर इंटरफेरेंस है वो सब्सिक्वेंटली होते रहता है ठीक है। और एक मेन कारण है फॉरगेटिंग का, ये जो इंटरफेरेंस है वो टू टाइप्स के हैं, रेट्रोएक्टिव इंटरफेरेंस और प्रोएक्टिव इंटरफेरेंस। रेट्रोएक्टिव इंटरफेरेंस क्या है कि बैकवर्ड्स काम करता है, करंट इंफॉर्मेशन के साथ वो छेड़छाड़ करता है जो कि हम लोग पहले से याद किए हुए या पहले से जो इन्फॉर्मेशन हमारे ब्रेन में रिस्टोर है और अभी हम लोग करंट में जो इन्फॉर्मेशन को रिस्टोर कर रहे हैं या गेन कर रहे हैं, तो इन दोनों में इंटरफेरेंस होता है। एग्जाम्पल के लिए, आपने पंजाबी लैंग्वेज मंडे को सीखा और बंगाली ट्यूजडे को सीखा, और जब आपका वेडनेसडे को पंजाबी लैंग्वेज का टेस्ट लिया जा रहा है तो आपने रिसेंटली ट्यूजडे को क्या सीखा, बंगाली सीखा। तो जो बंगाली जो प्रेजेंट में जो आपका लैंग्वेज है जो इन्फॉर्मेशन है वो छेड़छाड़ करेगा, वो इंटरफेरेंस करेगा किसके साथ, आपके पंजाबी वाले लैंग्वेज के साथ, और इसी की वजह से जो आपका फॉरगेटिंग है वो हो सकता है फॉरवर्ड्स प्रोएक्टिव इंटरफेरेंस की वजह से। ये एक ऐसा सिचुएशन है जिसमें जो अर्लियर इन्फॉर्मेशन होता है हमारे मेमोरी में वो इंटरफेयर करता है करेंट इन्फॉर्मेशन के साथ। सपोज आप एक स्कूटर ड्राइव, आपके पास एक स्कूटर है जिसमें गियर्स है, आप उसको ड्राइव करते हैं ठीक है। अब आपने मान लीजिए वो आपका स्कूटर ख़राब हो गया, फिर किसी भी वजह से आपने एक न्यू स्कूटर ले लिया ठीक है, जिसमें कोई गियर्स नहीं है, वो ऑटोमेटिक ड्राइव होता है। और जब आप स्कूटर चला रहे होते हो तो आप सडनली आप गियर को चेंज करने की कोशिश करते होंगे क्योंकि वो आप लंबे टाइम से पुराना वाला स्कूटर ड्राइव कर रहे थे ना, तो आपके पास उसकी हैबिट बनी हुई थी इसमें गियर चेंज करने के। जब आपने न्यू स्कूटर लिया तो उसमें गियर ना होने के बाद भी आप उसमें गियर बदलने की कोशिश कर रहे हो, क्यों, क्योंकि वो आपके पास आपका हैबिट एक बन चुका है, वो आपकी इन्फॉर्मेशन में स्टोर्ड है।
तो ये जो प्रोएक्टिव इंटरफेरेंस है वो एक्सप्लेन करते हैं किसी की इनएबिलिटी को कि जब आपने न्यू नॉलेज को या फिर न्यू हैबिट आपने अपनाया तो जो आपका ओल्ड हैबिट्स है वो आपका पावरफुल इंटरफेरेंस हो चुका है, मीन्स वो आपको इंटरफेयर करेगा उस चीज़ में। चलिए हम लोग टेबल 6.1 देख लेते हैं जिसकी हम लोग बातें कर रहे थे। हियर इज टेबल 6.1। इन दिस टेबल नेचर ऑफ थ्री सिस्टम्स ऑफ मेमोरीज आर शोन। यहाँ पे आपका सेंसरी मेमोरी, शॉर्ट टर्म मेमोरी एंड लॉन्ग टर्म मेमोरी एंड उसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है कि सेंसरी मेमोरी किस प्रकार से अलग है शॉर्ट टर्म मेमोरी से और जो शॉर्ट टर्म मेमोरी है वो लॉन्ग टर्म मेमोरी से कैसे अलग है, ठीक है। और इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है कि कितने ड्यूरेशन तक आप याद रख सकते हो, जो कैपेसिटी होती है वो कैसी होती है इन मेमोरीज में, कितना फॉरगेटिंग पावर होता है, एनकोडिंग क्या है और रिट्राइवल क्या है कि आप इसमें रिट्राइव उस मैसेज को कर सकते हो उस इन्फॉर्मेशन को या नहीं, ठीक है। द नेक्स्ट वन इज लेवल ऑफ प्रोसेसिंग। व्हाइल लर्निंग सम मटेरियल वी मे अटेन टू इट इन डिटेल एंड प्रोसेस एट अ डीपर लेवल और नेग्लेक्ट इट एंड अटेंड एट अ सर्फेस लेवल, दिस मे बी अ कॉज ऑफ फॉरगेटिंग। जब हम लोग कुछ पढ़ रहे होते हो, याद कर रहे हो, तो जो कुछ ऐसे मटेरियल है वो उसमें हम लोग उसको डिटेल से जाते हैं पढ़ने के लिए, उसको डीपर लेवल में जाके पढ़ते हैं और किसी चीज़ को हम लोग उतने ही नेग्लेक्ट कर देते हैं या फिर सरफेस लेवल पे ही पढ़ते हैं, मीन्स उतना उसमें डीपली नहीं जाते हैं और ये भी एक कारण हो सकता है फॉरगेटिंग का। हेयर इज अ एक्टिविटी 3 इन विच इफेक्ट ऑफ डिले एंड इंटरफेरेंस ऑन एसटीएम शोज। वेल, चैप्टर अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक कवरअप होगा। तब तक के लिए इस चैप्टर को पढ़ने और समझने का प्रयास करें। दैट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक यू एवरीवन।